साथ साथ अपडेट मोटरवे पे करते रहेंगे। मोटरवे पे अपडेट, और मैं थोड़ा सा स्लो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे सर में काफ़ी शदीद दर्द हो रहा है। मेरी 2 दिन से सही से नींद नहीं पूरी हो पा रही, और इसी वजह से मैं ब्लॉग में ये देखिए कंटिन्यूस ब्लॉग नहीं कर पा रहा था। कहा हुआ है अब मैं आपके साथ साथ अपडेट करता रहूँगा मोटर में पर हम कार पे क्या करते हैं, कैसे सारा दिखाते रहते हैं कि वहाँ मोटर में भी कैसे वेदर कंडीशन होती हैं, क्योंकि मेरे ख्याल से तो वहाँ पर बारिश होती भी करती है और वहाँ पर कैसे मोटर पर प्रॉब्लम होता है, और वहाँ जो छोटे मोटे साइड से जो रहेंगे। तो ठीक है, फिर आपसे फिर मिलते हैं इस तो इस टाइम हम भेरा रेस्ट एरिया पे हैं, और यहाँ पर हमने छोटे मोटे स्नैक्स सीन है। तो खैर अब थोड़ी ही देर में हम इस्लामाबाद थोड़ा सा ही सफ़र रह गया, फिर हम इस्लामाबाद पहुँच के आपसे मुलाकात होती है। तो जी अस्सलाम वालेकुम, वी आर नॉट वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। मैं वहाँ से ही कंटिन्यू कर रहा हूँ। यहाँ पर रात को मैंने कहा था कि आपको मोटरवे की सारे बीच के छोटे मोटे क्लिप्स दिखाता रहूँगा, कैसे हमारा सफ़र गुजरा है, और फिर एक ही दफ़ा पहुँचकर आपको सारी अपडेट दूँगा। तो खैर हम रात को टाइम से पहुँच चुके थे, इस्लामाबाद एंटर हो गए थे। इस टाइम मैं हूँ रावलपिंडी में, और काफ़ी अभी सुबह का टाइम बहुत शदीद वाली बाहर गर्मी है। घर के अंदर तो बहुत ठंड है, ना बिल्कुल भी नहीं ऐसे फील हो रहा कि बाहर गर्मी है। और बाहर मैं भी आया हूँ गाड़ी को देखने, और भाई तबाही मची हुई है कसम से। गर्मी मुझसे आंखें सही से नहीं खोली जा रही। मैं भी जस्ट नहा कर आया हूँ, और रात को खैर बातें शातें करते गपशप करते करते हमें तकरीबन 2 o'clock हो गए थे। खाना शाना खाया, चाय शाय पी, काफ़ी थक चुके थे, फिर सोए हम। और सोकर फिर मैंने छोटे मोटे क्लिप्स थे उनको एडिट किया, और लिखना काफ़ी टाइम हो रहा था। फिर मैंने सोना था, सोकर उठा मैं तकरीबन 8:30 तक सॉरी मैं उठ गया था 8:30। उसके बाद उठ के वॉशिंग हुआ, फ्रेश हुआ और नाश्ता वगैरह किया। इस टाइम इट्स मीन लाइक आई थिंक 12 o'clock, यस 12:34। और काफ़ी गर्मी ने बड़ा तंग किया हुआ है। वैसे ही ये नहीं बात कर रहा हूँ, घर के अंदर नहीं है, लेकिन बाहर जब बंदा निकलता है कोई चीज़ करना तो उफ उफ उफ। तो खैर हम अभी बस थोड़ी देर में यहाँ से चले जाएंगे, छोटा मोटा घूमेंगे, और उसके बाद फिर हम छोटा मोटा ही घूमेंगे, जैसे नथिया गली, मरी, करीब करीब चीज़ें। यहाँ से हम होकर फिर वी विल गो बैक टू लाहौर। बस आई थिंक इतना ही होगा। ये तकरीबन मेरे प्लान किया हुआ था, और हमें यहाँ पर अभी एक 1 डे हो चुका है, एक दिन, ये होता है ना दिन रात, वो वाला दिन हो चुका है मैं यहाँ पर। और देखो ना, यही टाइम होता है। फिर इवनिंग भी आजकल वेदर चेंज हो रहा है, विंटर आर कमिंग, तो इस तरह ही है, देख लो।
आप लोग भी एक दफ़ा व्यू ले लो, कितनी गर्मी है। और हमारी गाड़ी वहाँ पर खड़ी है, बाकी ये सारी इनकी, ये इनकी अपनी पार्किंग है। और लाइक ना बहुत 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 हीट है इधर, बहुत हीट है। मैं इधर शेड में खड़ा था, तो मैंने कहा इधर आकर एक ब्लॉग शूट के, यानी ब्लॉग का पार्ट शूट कर लें जल्दी से, कहीं ऐसा ना हो मेरे दिमाग से निकल जाए और आप लोग चलें। बस हम जब निकलेंगे आगे नथिया के लिए, मरी वगैरह जब विजिट कर रहे हैं, तब आपको ज़रा फाउंटेन्स वगैरह और इस तरह की खूबसूरती, इस तरह की ग्रीनरी दिखाऊंगा। रात को मैंने आई ट्राइड माय बेस्ट टू कैप्चर द माउंटेन्स फुटेजेस एंड वीडियोस, बट इट वाज इम्पॉसिबल फॉर मी बिकॉज देयर वाज नो लाइट एट ऑल एंड डार्क ऑल ओवर। तो मुझसे कुछ नहीं हुआ गया। मैंने फ्लैश फ्लैश विंडो नीचे करके, मैंने दोनों फ़ोन, बल्कि सॉरी तीनों फ़ोन्स की फ्लैश ऑन करके भी ट्राई किया, हर तरह से ट्राई किया, पर ना वो, यानी मुझे तो अपनी आंखों से तो नज़र आ रहे थे, बट थिंग वाज दैट आई हैव टू शो टू यू, तो वो मुझे, यानी इट वाज इम्पॉसिबल फॉर मी टू डू सो। और खैर है, चलें, अभी दिन में आज हमने घूमना है, तो तब तो नज़र आ ही जाएगा। तो चलें ठीक है, फिर आपसे जो हम निकलेंगे अभी, लाइक हम ना हाफ एन आवर हमें यहाँ पर और लग जाएगा, या 1 आवर, और फिर हम निकलेंगे, तब तक लिए वेट। ओके। तो यहाँ पर हमें थोड़े से पैसों की ज़रूरत थी, या लाइक हमारा बिल्कुल वॉलेट जो था, कैश जो था, वो ज़ीरो नहीं हुआ था, बट स्टिल वी वर इन ट्रैवलिंग, सो वी नीड सम मनी कैरी विद अस। और थोड़े थे यानी पैसे, आगे पेट्रोल वगैरह भी यही करवाना था, तो इसलिए हमने पहले कैश निकलवाया। तो आगे वीडियो कंटिन्यू करता है। Just stay here for a while. Just look in my eyes. There's more to us than we can show, and I think you know we can turn off every filter. So let's just shut off the feed. Just let us be who we are. Can you feel my heart is beating? I think I want something real to show you unfiltered love. Let me show you my true love, yeah. Let me show you my true love, let me show you my true love, yeah. मैं रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी। मैं रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी। मुझे खुद में कौन देता, मेरे यार बात बन जानी। रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी। मैं रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी।
मरी माल रोड है। यहाँ पर मैं केस मिला तो यहाँ पर ज़रा खाना शाना करते हैं और फिर खाना शाना के बाद हम जा रहे हैं नथिया गली। तो नथिया गली जाकर हमसे मिलते हैं। अच्छा ये क्रंच बर्गर है और एक वो है तो हम इस टाइम आ गए थे मैकडॉनल्ड्स नथिया गली में। तो खैर ऊपर से हमने अब ये वेदर भी इंजॉय करने हम आए थे माउंटेन्स पर। तो ना लाइक एक अनयूजुअल चेंज था वेदर में। तो मुझे तो काफ़ी ठंड लग रही और मुझे तो बाकी लाइक ना बहुत डर था कि कहीं मेरी तबीयत अल्लाह ना करे ख़राब ना हो जाए। तो फिर हमने यहाँ पर कॉफ़ी शॉफ़ी ऑर्डर की और हमने लाइक अपने बॉडीज़ को वार्म किया कॉफ़ी के ज़रिए। खैर हम यहाँ ओपन में बैठे और बहुत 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 ठंड हो रही थी,